जबरदस्त सेहरी कराने वाला हो, वो भी प्लेन रेस्टोरेंट में। पहले तो प्लेन में सेहरी है और ऊपर से सिर्फ 199 रुपीज में भाई। ये सेहरी कॉम्बोज देख रहे हैं सिर्फ 199 रुपीज में। खिचड़ी खट्टा खीमा सिर्फ 199, स्टीम राइस दाल तड़का चिकन 65 सिर्फ 199। इतना ही नहीं, ये सिंगल चिकन मंदी भी सिर्फ 199 रुपीज। एक थाली में एक जने जबरदस्त पेट भर के खा ले सकते हैं। इस प्लेन में लिमिटेड प्लेस है, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व रहेगा। थोड़ा सा जल्दी चले जाइए अगर आप प्लेन में बैठना चाह रहे हैं तो। प्लेन के अलावा आपको जनरल सेक्शन मंदी सेक्शन भी है यहाँ पर। कॉम्बोज के अलावा आपको अला काटे में भी थोड़ी चीजें मिल जाएंगी। तो जाइए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ एंजॉय करिए जबरदस्त एम्बियंस। विजिट करने से पहले दिए गए नंबर पे कॉल कर लीजिए। लोकेशन है स्काईलाइन रेस्टोरेंट मोइनाबाद।